एक नंबर रिकॉर्डिंग करना बेहतरीन सी है। गाने लगा देना इसमें, वो जूम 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 वाला गाना सुनो ये वाला। ये कौन सा गाना है यार? अरे यार तुम वीडियो बना, तुमको नहीं पता, तुम पुराने गाने सुने हो तो जानो तुम। थोड़ा ऊपर देखो। अरे यार पर थोड़ा नर्वस आ जाते हैं हम बस। एक नंबर रिकॉर्डिंग करना बेहतरीन सी है। गाने लगा देना इसमें, वो जूम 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 वाला गाना सुनो ये वाला। ये कौन सा गाना है यार? अरे यार तुम वीडियो बना, तुमको नहीं पता, तुम पुराने गाने सुने हो तो जानो तुम। थोड़ा ऊपर